एक घने जंगल में एक चालाक बंदर रहता था। वहीं पास ही एक घमंडी बाघ भी रहता, जो सभी जानवरों पर धौंस जमाता। एक दिन बाघ ने बंदर से कहा, मैं सबसे ताकतवर हूँ, तुझ जैसे कमजोर को तो पल में खा सकता हूँ। बंदर मुस्कराया और बोला, जरूर खा लो, लेकिन पहले मेरी एक चालाकी देख लो। बंदर ने एक पेड़ पर चढ़ते हुए बाघ को नीचे कीचड़ में गिरा दिया। बाघ जमीन पर गिरा तो सब जानवर हंसने लगे। बंदर बोला, शक्ति से नहीं, समझ से जीत होती है। सीख, बुद्धि बल से कहीं ज्यादा शक्तिशाली होती है। प्लीज एक लाइक सब्सक्राइब करें।